हमारी जिंदगी का एक बहुत अहम साथी है जिसको हम सफर कहा जाता है। इस्लाम बीवी के बारे में क्या दर्स देता है। और फैमिली मेंबर से अब भी बहुत प्यार कर रहे होते हैं, मगर बाज औकात बीवी को बड़ा डिग्रेड करते हैं। हम शायद भूल गए हैं कि हमारी जिंदगी का बहुत बड़ा हिस्सा जिसके साथ गुजरा है, हम उसके साथ बाज औकात ज्यादती करते हैं। हम कारोबार में तकलीफ में हो, हम बाहर किसी टेंशन में हो, किसी बंदे से किसी बात कोई बुरी लग गई, सारा गुस्सा आकर अब बंदे ने अपनी ज़ौजा पे निकालना है, क्योंकि वो बेचारी तो कुछ नहीं कह सकेगी। पहले के जमाने जालियत में भी यही था कि औरतों को पैर की जूती से ज्यादा जलील समझा जाता था। मगर क्या आज भी कुछ घरानों में ऐसा नहीं है? हमारी ज़ौजा की शायद हर दुआ में हम होते हैं। हम अपनी बीवी के लिए कितनी दुआ करते हैं, गौर कीजिए। हालांकि मैंने देखा है कि जिनकी शरीक हयात दुनिया से जाती है ना, वो लोगों को मैंने टूटते भी देखा है। तो ऐसा ना करें। जिस तरह वो आपके लिए मोहब्बत का इजहार, दुआओं की आपकी